तर मला नक्की फोन करून सांगतील असा माझा त्यांच्यावर विश्वास आहे सचिन वाजे यांना महाराष्ट्र सरकारच्या दयेची गरज आहे त्यांना बाहेर यायचं असेल तर महाराष्ट्र सरकारने <laughs> त्यांच्याविषयी काही पावलं टाकणं आवश्यक आहे असं मला वाटतं आहे माझा काही फार अभ्यास नाही त्यामुळं सरकारला खुश करण्यासाठी किंवा सरकारने सूचना केल्यावरून त्यांना काही लिहावं लागलं तर महाराष्ट्रातली जनता फार हुशार आहे ती अशा गोष्टीवर विश्वास ठेवणार नाही सचिन वाजे तुरुंगात आहेत काही वर्ष त्यांनी त्यांच्यावर काय आरोप आहेत हे महाराष्ट्राला माहिती आहे आणि माझा तर त्यांच्याशी दुरान्वय कधी संबंध आलेला नाही आणि त्यामुळं मला माहीत नाही की त्यांनी पत्रात काय म्हटलं त्यामुळं त्यांच्यावर त्यांनी त्या कदाचित माझं कौतुकी केलं असेल काय सांगता येतं त्यामुळं विनाकारण आपण तांडव का करायचं आणि माझा ग्रह राज गृहमंत्री जे राज्याचे आहेत ते तसं काही गंभीर असेल आणि खरंच ते पत्र त्यांच्यापर्यंत पोचलं असेल तर ते मला माहिती देतील ना की काय झाले ते

वापरायचं ठरलेलं दिसतंय समोरून त्यामुळे महाराष्ट्रातल्या जनतेला त्यांची अधिक चांगली ओळख होते आहे त्यामुळं मला वाटतं की महाराष्ट्रातली जनता फार हुशार आहे त्यांना कशासाठी कोण कौन, कोणाला पत्र लिहितं आहे हे महाराष्ट्रातल्या जनतेला कळ कळतं आणि कोणी लिहायला लावलं आहे हेही सगळ्यांना माहिती आहे त्यांना अडचणीत आणण्याचे प्रयत्न दिसत आहेत काही काही लोकांना राग आलेला दिसतोय त्यांचा आणि त्यामुळे ते त्या प्रयत्नात आहेत त्यांची माझी भेट झाली काही त्यांचं काम होतं म्हणून मला येऊन ते भेटलेले

उन्होंने अनिल देशमुख के साथ साथ आपके ऊपर भी गंभीर आरोप लगाया उन्होंने कहा है। इस बारे में उन्होंने पत्र तत्कालीन जो उप मुख्यमंत्री के साथ गृह मंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस उन्होंने पत्र भी लिखा था उनको क्या कहेंगे आपके ऊपर जो गंभीर आरोप लगाया पहले आरोप लगाने वाली व्यक्ति डेढ़ दो साल जेल में है उनके ऊपर गंभीर आरोप है खून भी आरोप है और इसीलिए उनका जो आरोप है वो इतना गंभीर है कि वो इसके ऊपर बाहर निकलने के लिए किसी को कुछ भी लिखे तो मुझे नहीं लगता कोर्ट और न्याय व्यवस्था उनके ऊपर विश्वास रखेगी सवाल मेरा रहा तो उन्होंने सिर्फ कहा है कि लेटर में मेरा उल्लेख किया है उस उल्लेख में क्या लिखा है मुझे पता नहीं उन्होंने वो लेटर राज्य के होम मिनिस्टर को लिखा है और मुझे लगता है कि इतने दिनों के बाद में अचानक उनको लेटर लिखने की इच्छा कैसी हुई ये पहला सवाल है और उन्होंने लेटर में क्या लिखा है तफसील मुझे मालूम नहीं शायद स्टेट के जो होम मिनिस्टर है उनको खत पहुंचा है या पहुंचेगा? तब मुझे पूरा यकीन है मुझे फ़ोन करके वो बताएंगे वो उस खत में क्या लिखा है अगर कुछ गंभीर होगा तो मुझे बता देंगे वो अभी बात यह है कि जेल में बैठने वाला आदमी फ़ोन कर खत लिख के कुछ लिखता है और उसको प्रसिद्धि मिलती है मुझे लगता है कि ये बराबर का प्लान है कि विपक्ष में जो लोग हैं उनको बदनाम करने की यह साजिश है।, है लेकिन मामला गंभीर है, सौ करोड़ का मामला है। इसकी जांच की जाएगी और जो तो है उस पर मैं आगे देखूंगा कि क्या जांच में निकलता है। हाँ जब मैं आशा करता हूँ कि उनको जब खत मिलेगा तब मुझे वो फ़ोन करके बोलेंगे कि जयंत पाटिल आपके बारे में उन्होंने ऐसा ऐसा लिखा है इतनी तो दोस्ती रहत, रहती है मुझे लगता है कि बता देंगे वो अगर नहीं बताया तो भी जो भी कोर्ट में होगा वो देखेंगे राजनीति में टाइमिंग बहुत मैटर करती है सर ये जो बयान जिस तरीके से आया है आप उसको किस तरीके से देखते हैं क्योंकि राज, राज में बयान था रात में बयान दिया बयान देते अगर खत लिखा है तो बोलने की जरूरत क्या है उसको प्रसिद्धि देने की जरूरत इसलिए है क्योंकि सरकार को ये आत्मविश्वास शायद नहीं होगा कि सिर्फ खत के ऊपर हम कुछ करें तो ये न्याय व्यवस्था ये सुन लेगी और जानबूझ के उसको प्रसिद्धि दी जा रही है पूरे आ, लोगों को बताने की ये कोशिश हो रही है लेकिन जहाँ तक मेरा सवाल है मैं कभी ये सचिन वाजे को कभी मिला है ऐसा मुझे याद भी नहीं है शरद पवार जी ने मुलाकात किया है मुख्यमंत्री जी से दूसरी मुलाकात है बीते दिनों के अंदर सर और मराठा आरक्षण को लेकर तो मुलाकात को आप किस तरीके देख रहे हैं इसके बारे में आपको क्या जानकारी मैं मुझे मालूम नहीं की कि किस कारण आज की मुलाकात हुई लेकिन पवार साहब मुख्यमंत्री जी को कुछ सार्वजनिक मुद्दों के ऊपर शायद मिले होंगे मुझे मालूम नहीं कि कौन से विषय के बारे में वो मिल रहे अहमद अब शाह अब्दाली का जो है नाम लिया है कि अब से मैं अमित शाह को अहमद शाह अब्दाली कहूंगा ऐसा जो है उन्होंने अपने भाषण में पुणे में उद्धव ठाकरे जी ने कहा है और उनका कहना है कि वो जो आ, अमित शाह हैं उनकी पहचान उसी तरीके से एक शाह की तरह है जिस तरीके से औरंगजेब हुआ करते थे उसी तरीके से अहमद शाह दली की तरह इस समय अमित शाह है इस देश में क्या करते हैं मैं उसका रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट देखा नहीं हूँ जरा देख के बाद में पहले उसके बारे पहले क्या बोले बाद में क्या बोले वो देखने के ऊपर उसके ऊपर कुछ करना ठीक रहेगा शंभर टक्के शंभर टक्के जुळून आणलेलं असणार ना असं आपआप त्याला येण्याचाच एक पत्रकार कसा भेटतो त्याला तेवढीच मुलाखत कशी होते तेच प्रश्न विचारतो त्याला पुन्हा बोलण्यासाठी पुन्हा पुन्हा प्रवृत्त केलं जात

आता हे असं सचिन वाजेच्या प्रवक्ताच सचिन वाजेला जर कोणी केला असेल तर परिस्थिती अजून गंभीर होईल पुढच्या काळात <laughs> आता काही प्रवक्तेपदच दिलेलं दिसतंय सचिन वाजेंना काही लोकांनी माझा कुठल्या पक्षावर आरोप नाही पण एवढ्या खालच्या पातळीवर जाऊ नका एवढीच माझी त्यांना सूचना आहे महा, जो है अब विधानसभा चुनाव की पास है दो तीन महीने ही बाकी रह गए हैं आपकी भी मीटिंग लगातार पार्टी की तरफ से हो रही है क्या महायुति में सीट शेयरिंग को लेकर कहीं कोई चर्चा हुई है आप लोग तो कब बैठक करने वाले हम महाविकास हमारी महाविकास आघाड़ी है और सात तारीख को पहली हमारी मीटिंग होने वाली है